आप देख रहे हैं सिटी हलचल, हर खबर को रखे आगे। अमरोहा में मौसम ने एक बार फिर ली करवट, तेज हवा के साथ हुई बारिश। मैं आपको बता दूं कि खबर यूपी के अमरोहा से है। अमरोहा में मौसम ने एक बार फिर करवट ली है। बुधवार रात से ही आसमान में घने बादल छा गए हुए थे। गुरुवार की सुबह से तेज हवा के साथ बारिश शुरू हो गई। इससे ठंड और भी बढ़ गई है। इससे बाजार में दुकानों को भी देर से खुलने का कोहरा है तथा बारिश ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। गुरुवार की सुबह से बारिश हुई हो गई। बीते कई दिन से कोहरे के साथ साथ आसमान में बादल छाए हुए थे। गुरुवार की सुबह एक बार फिर से घने बादल आसमान में दिखाई दिए और तेज हवा के साथ बारिश शुरू हो गई और कई जगह पर तो ओले भी पड़े। बारिश के अधिकतम तापमान घटकर 10 डिग्री सेल्सियस रह गया। बारिश के चलते ठंड अत्यधिक बढ़ गई है, जिसके चलते सुबह से ही लोग घरों में कैद नजर आए। इसका असर बाजारों में भी दिखाई दिया। बारिश से किसानों को भी अपनी फसलों की चिंता सताने लगी है। अमरोहा से मयंक शर्मा की रिपोर्ट, सिटी हलचल अमरोहा।